jobs, Anika, school, so many new things to learn and do. Are you excited and nervous too? But it will be okay on your first day of school. Are you excited? Yes? Holy Liksha, look! Oh? So, aaj hai Anika ka first day of school. Aaj Anika school ja rahi hai, uska school ka pehla din hai. Aaj hum usse sirf aise hi ghumane leke ja rahe hain. ठीक है, तो उसका एडमिशन हुआ है प्री नर्सरी में और वो आगे चल के जब बड़ी होगी तो हम उसके और भी दिन के वीडियोस बनाएंगे, लेकिन आज उसके स्कूल का फर्स्ट डे है तो हम चाहते थे कि ये एक मेमोरी लॉक करें. यस, सो वी आर क्रिएटिंग अ मेमोरी. जब आप बड़े हो जाओगे, जब आप देखोगे ना ये मेमोरी, देखोगे ना. सो अनिका विल टेल यू. अनिका, हाउ यू आर फीलिंग? आर यू फीलिंग नाइस? नाइस. आर यू फीलिंग गुड? आर यू फीलिंग एक्साइटेड? And we are doing yeah. Anika is doing yeah. That means you are very excited. Yeah. Yes, you are excited. Mommy. Yes, baby. Well, Didi. And Daddy is driving the car. And Mama and Anika are settled on the back seat of the car. Okay, Anika. Are you excited? Are you excited? Wow. वैसे स्कूल होता है मॉर्निंग का, पर हम अनिका को दोपहर में लेके जा रहे हैं जिससे कि एक छोटा सा वो एक दो घंटे का टाइम स्पेंड अपने स्कूल में कर पाए और थोड़ा सा वहाँ पे सेटल डाउन होने की प्रैक्टिस कर ले. सो मंडे को हम इसको बिल्कुल फॉर्मली स्कूल छोड़ के आएंगे मॉर्निंग टू इवनिंग के लिए, लेकिन बोला जाता है कि दो तीन दिन आपको बच्चे को थोड़ा जल्दी लेके जाना है, तो वही दो तीन दिन हम इसको जल्दी लेकर आएंगे. बट इट डिपेंड्स, लेट्स सी व्हाट विल हैपन. यस अनिका, आई एक्साइटेड? कम ऑन, स्माइल. बोलो, दिस इज द फर्स्ट डे ऑफ माई स्कूल. दिस इज द फर्स्ट डे ऑफ माई स्कूल. सो आई एम गोइंग टू माई स्कूल. सो आर यू फ्रॉम स्कूल? यस, वी आर गोइंग टू आवर स्कूल. We are going to our school. अच्छा, मामा विल आल्सो बी देयर टू यू. ओके, Mama will also be in the school, okay? Hmm. Yeah? It will be okay? Okay. Okay. Yes. Mama, Emma. Emma? M for monkey. M is... Oh, wow. You have studied before going to school. How did you study? M is for... Monkey. Monkey. A is for? Apple. B is for? Boy. C is for? Daddy. D is for? Dog. E is for? Elephant. F is for? Fish. G is for? Ma. G is for? G is for? Bhul gaye. Grapes. H is for? Bhul gaye. Nahi. Aata hai. Batao. H is for hen. Yay! I is for? I for ice cream. Yes. J is for? J for chikal. Chikal, very nice. K is for? K is for chikal. No, K. K is for? Fox. K is for kite. K is for kite. Yes. L is for? L. Lamb. Oh yeah. M J K L M M M is for? M is for? Monkey. Yay. And N is for? N is for? Nut. Yay. O is for? Orange. Yes. P is for? Belt. Yeah. Q is for? Umbrella. Q. Q for orange. Q for quail or queen. You can also say queen, okay? Q is for queen. R is for? R for rabbit hota hai. Yes. S is for? S for snow. P hota hai. Sun bhi hota hai, acha. T is for? और टाइगर भी होता है. टाइगर. ओके. यू इज फॉर? अम्ब्रेला. या. वी इज फॉर? वी फॉर वी वी
is for? V. V is for? V. Yes, yes, yes. Tell me, V is for? V. Why? Why? V. V is for violin. V is for violin. Yeah. W? W is for? Yellow. No, W, W. W is for what? Yes. And X is for? X for? Zebra. X is for zebra, nee. X is for Xmas tree. Xmas tree hota hai na? Aapke paas hai na Christmas tree? Wohi hota hai X is for. Y is for? Kishmati hota hai. Yes. And Y is for? Yo-yo. Yay. And Z is for? Zebra. Zebra. Finish. Thank you. Finish. Good job. Good job. Good job, Anika. Mama is saying good job to Anika, na? So Anika is very happy, na? Okay. Thank you. Yee! Gilu gilu. बाबू आप स्कूल जा रहे हो? Yes, we are going to school. अभी तक का अपडेट हम दे देते हैं. डैडी भी फ्रेम में है. मैं और अनिका एक्चुअली ना ज़्यादातर पीछे वाली सीट पे बैठते हैं,
पीछे वाली सीट पे बैठने से ये रहता है कि अनिका थोड़ा सा कंफर्टेबली बैठ जाती है, प्लस हम उसको हैबिट भी डाल रहे हैं कि वो हमेशा पीछे बैठे, क्योंकि आगे ड्राइविंग सीट के पास बच्चे बहुत ज़्यादा उधम करते हैं। तो एक छोटी सी एडवाइस है, आप बच्चों को अपने जो आपकी जो साइड में ड्राइविंग सीट के साइड में जो सीट होती है उधर ना बैठाएं, क्योंकि बच्चे कभी गियर को टच कर रहे हैं, कभी विंडो ओपन कर रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं। तो इट्स बेटर कि बच्चों को पीछे वाली सीट पर रखें, जिससे वो बच्चे इजीली सीट बेल्ट लगा के आराम से कंफर्टेबल होकर बैठ पाए। तो हम उसके स्कूल के बाहर ही खड़े हुए हैं, अभी 1.5 घंटा हो गया है उसको अंदर। तो अभी मैंने देखा कि शायद वो नैप ले रही है, पहले दीदी की गोदी में बैठी हुई थी, लेकिन अब उसको प्रॉपर अपने कोट पे जाके सेटल हो गई है, वो नैप ले रही है। हम चाह रहे थे कि 1-2 घंटे और वो थोड़ा सा नैप ले ले, उसके बाद ही हम उसको लेके जाएं, क्योंकि आज फर्स्ट डे है तो हम उसको पूरे दिन के लिए तो नहीं छोड़ सकते, क्योंकि हम लेट भी लेकर आए थे और जल्दी ही लेकर जाना है उसको। उस दौरान हम सोच रहे थे कुछ खा लेते हैं, कि हमें भूख लगी, हमने सुबह से एक्साइटमेंट में कुछ खाया ही नहीं, हम लेट जागे थे सभी, तो थोड़ा जल्दबाजी के चक्कर में हमने खुद से ही कुछ खाया नहीं। सो इट्स बेटर कि हम कुछ खा लेते हैं, लेकिन अनिका के लिए हम बहुत सारी ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, एंड आई होप जब वो बड़ी होगी ये वीडियो देखेगी और वो देखेगी कि मम्मा पापा ने कैसे उसकी इस मेमोरी को लॉक किया, तो आई होप वो बहुत खुश होगी जैसे हम खुश हैं उसको स्कूल भेजते हुए। क्योंकि हमें नहीं पता हमने अपने फर्स्ट डे पे कैसे रिएक्ट किया था, लेकिन हमने अपने बच्चे की जो चीज़ है उसको रिकॉर्ड किया, तो मैं इसलिए बहुत खुश हूँ। मुझे बिल्कुल भी परेशानी नहीं है कि मैं उसको फर्स्ट डे स्कूल ऐसे छोड़ के जा रही हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि वो आगे बहुत ज़्यादा आगे बढ़ने वाली है, ये उसकी लाइफ का सबसे पहला स्टेप है अपनी एजुकेशन के लिए। तो अभी तो वो कुछ एजुकेट नहीं कर पाई, क्योंकि पहले के 3 घंटे जो स्कूल टाइम था वो निकल गया, लेकिन आई होप मंडे से वो एक कंटिन्यूस एनवायरनमेंट में जाएगी और अडॉप्ट करेगी जल्दी से सारी चीज़ें। मैंने तो बहुत कुछ बोल दिया, अब डैडी कुछ बोलेंगे। सो डैडी योर टर्न। आज फर्स्ट डे जब उसको स्कूल लेके गए थोड़ा सा घबरा गई, डर गई, मगर जब हमने उनको इंट्रोड्यूस किया टीचर्स को, ये एप्पल बेरी हैं, ये आपके फ्रेंड्स हैं, थोड़ा सा वो कंफर्टेबल हुई और उसने अपना लंच किया। उसके बाद अभी वो कोर्ट पे दीदी के साथ चली गई और थोड़ा सा रोई, फिर भी हम बाहर आ गए कि थोड़ा कंफर्टेबल हो जाए उसको। अब लेट्स सी क्या इसके बाद क्या करती है, वो रोती है, अभी तो हम उसको कैमरे पे देख रहे हैं आउटसाइड बैठ के, जो भी होगा हम आपको अपडेट करेंगे। डैडी आप अनिका के लिए कोई मैसेज देना चाहते हो कि अनिका जब बड़ी हो उसको मैसेज सुन के ऐसा लगे कि हाँ डैडी ने मैसेज दिया था मेरे लिए, जब वो बड़ी होगी समझदार होगी खुद एक यंग गर्ल बन जाएगी तब? एक्चुअली अभी तो हमने ज़्यादा रिसर्च नहीं किया इसके स्कूल के लिए, तो अभी हमने जो भी हमें ठीक लगा नियर बाई ऑफिस, तो अभी हमने उसको सिलेक्ट कर लिया, बट अब जब हम उसको फॉर्मल स्कूल में भेजेंगे तो काफ़ी रिसर्च करके ही भेजेंगे, तो अभी उसके लिए तो ये यही है कि खूब पढ़े और आगे बढ़े, हमसे लाख गुना बेटर बने। हम जो उसके लिए करना चाहते हैं वो अपने बच्चों के लिए उनसे भी बहुत ज़्यादा अच्छा करे, क्योंकि सभी पेरेंट्स ये चाहते हैं कि उनका बच्चा फ्यूचरिस्टिक बने, काफ़ी तरक्की करे। एंड वो अभी भी बहुत इंटेलिजेंट है, मतलब उसको पता है कि क्या हो रहा है उसके आसपास, समझती है वो सारी चीज़ें। हाँ, बच्चे वैसे बच्चे तो बच्चे ही होता है, बाकी रोती है हंसती है वो तो करती ही है, बाकी इतना बच्चा भी समझदार नहीं होता, मगर फिर भी देखा जाए तो काफ़ी मैच्योर है। हाँ, समझ जाएगी धीरे धीरे, अभी जैसे प्री नर्सरी में है तो वहाँ पे बहुत सारी फन एक्टिविटीज़ होंगी, खेलते खेलते बहुत सारी चीज़ें सीखेगी जैसे वो घर पे सीखती है, प्लस अभी जैसे वो अपने डे केयर के एनवायरनमेंट से निकल के गई है, तो जैसे अपनी कुसुम दीदी को छोड़ के गई है और मतलब वहाँ का माहौल छोड़ के गई है, प्लस अभी यहाँ पे बच्चों की स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होगी, तो उसे बहुत सारे बच्चों के साथ भी मतलब कोऑर्डिनेशन बना के चलना पड़ेगा, कैचअप करेगी, एज ग्रुप के बच्चे मिलेंगे उसको, उसके सेम एज ग्रुप के बच्चे मिलेंगे। लाइक अभी डे केयर में तो ये था कि मिक्स एज ग्रुप चलता था, कोई 6 ईयर्स का है, कोई 4 ईयर्स का है, कोई 1 ईयर का है, कोई 6 मंथ का भी है, तो लेकिन अब यहाँ पे उसको अपने सेम एज ग्रुप के बच्चे मिलेंगे, उनके साथ बातचीत होगी, उनके साथ नई नई चीज़ें सीखेगी, कोऑर्डिनेशन बनाएगी, तो आई होप उसके लिए अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा, आई होप अच्छा एक्सपीरियंस जाए एंड खूब फूले फले आगे बढ़े, बहुत अच्छा रहे उसका ये स्कूल की जर्नी। डर थोड़ा सा लगता है ना कि बच्चे को थोड़ा सा एकदम, स्कूल इज़ लाइक अ प्रैक्टिकल वर्ल्ड, हम उसको एक बच्चे को अकेले जाके प्रैक्टिकल वर्ल्ड में छोड़ देते हैं, तो थोड़ा सा बच्चे के लिए एक बहुत बड़ा माइलस्टोन होता है, जैसे उसके दांत निकलते हैं या पहली बार वो चलना शुरू करता है या पहली बार कुछ सॉलिड फूड खाना शुरू करता है दूध के अलावा जब हम उसको देते हैं, तो ये सारी मेजर माइलस्टोन्स होते हैं, तो
एकेडमिक्स भी बच्चों के लिए बहुत बड़ा मेजर माइलस्टोन है, ताकि आगे जो होगा आई होप वो हमसे ज़्यादा अच्छे डिसीजंस ले पाए लाइफ में. हम शायद इतने अच्छे डिसीजंस नहीं ले पाए लाइफ में, लेकिन वो हमसे ज़्यादा अच्छे डिसीजंस ले पाए, वो प्रॉब्लम्स को ज़्यादा अच्छे से एनालिसिस कर पाए, उनको बहुत अच्छे से रिएक्ट कर पाए. तो बस यही मेरी ब्लेसिंग्स है उसके लिए. तो अभी का वीडियो हम यहीं पर एंड करते हैं. अगर मेरे फ़ोन में बैटरी बची तो मैं आगे का वीडियो बनाऊँगी. सो थैंक यू फॉर दिस जर्नी एंड वी लव यू अनिका सो मच. यू आर अ वेरी नाइस ब्राइट एंड क्यूट चाइल्ड आई हैव एवर सीन इन माई लाइफ. थैंक यू अनिका टू बी अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ. थैंक यू. बाय बाय.